أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال انظرني الى يوم يبعثون. قال انك من المنظرين. قال فبما اغويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لاتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین. سورہ اعراف کا یہ دوسرا رکوع ہے. آٹھویں پارے میں اس میں اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی تخلیق کا اور پھر ان کو عزت بخشنے کا اور فرشتوں کو ان کے لیے سجدہ تعظیم کرنے کا جو حکم دیا اس کا ذکر فرمایا ہے. پھر ابلیس کو جو لعنت ہوئی حکم نہ ماننے کی وجہ سے اس کا ذکر فرمایا ہے. اور ذکر فرمانے کا منشا و مقصد یہ ہے کہ انسان یاد رکھے, آدم کے بیٹے یاد رکھیں کہ یہ ابلیس لعین شیطان یہ ازلی دشمن ہے. حضرت آدم ہمارے جد امجد ہمارے والد اکبر سے ہی اس کی دشمنی شروع ہوئی ہے اور اس نے اسی وقت سے طے کر لیا ہے کہ اس آدم کے بیٹوں سے میں انتقام لوں گا جس کی وجہ سے میں ذلیل و رسوا کیا گیا ہوں. اور پھر اس میں عبرت ہے کہ ابلیسی صفت نہیں ہونا چاہیے ہمارے اندر, شیطان کیوں مردود قرار پایا. اور حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر ہے, پھر ان سے جو خطا ہوئی اس کا بھی ذکر ہے, پھر ان کی توبہ کا ذکر ہے تاکہ آدم کے بیٹے یہ سمجھیں کہ خطا ہونا تو آدم کے خلاف نہیں ہے, آدمی کے خلاف نہیں ہے, لیکن اصرار کرنا یہ آدمی کی شان نہیں ہے بلکہ توبہ کر لینا چاہیے, جیسا کہ ان کے والد نے ان کو میراث میں توبہ بخشی ہے. فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ہم نے تمہیں پیدا کیا, ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ پھر تمہاری صورت بنائی, یعنی آدم علیہ السلام جن سے تم بنے ہو. پھر فرشتوں سے کہا اسجدوا لآدم کہ فرشتوں آدم کو سجدہ کرو. فسجدوا تو سب نے سجدہ کیا, سجدے میں گر گئے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ سجدہ کرو تعظیم کا, لیکن اب اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہمارے اوپر سجدہ. اللہ کا حکم جب تھا تو وہ گناہ نہیں تھا بلکہ وہ عین طاعت تھی اور اس کے خلاف کرنا گناہ تھا. اب اگر کوئی کسی کو سجدہ کرے گا تو سب سے بڑا گناہ ہو جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اب منع کر دیا ہے اور بالکل حرام ہو گیا ہے کہ سوائے اللہ کے کسی کو سجدہ نہیں کر سکتا کوئی انسان, کیونکہ انسان کے سامنے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو جھکا دیا, اور فرشتوں کو جھکانے کا مطلب پوری کائنات کو جھکا دینا, کیونکہ فرشتے یہ کائنات کا نظام چلاتے ہیں اللہ کے حکم سے. جو فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کے سامنے جھکا دیا مطلب پوری کائنات تمہارے سامنے ہے, تمہارے ماتحت ہے. اب
यही इंसान मखलूक के सामने सजदा रेज हो जाए तो इससे बड़ा जुल्म क्या होगा। इसलिए अब किसी इंसान को सजदा करने की अल्लाह के अलावा इजाजत नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने तो कायनात तुम्हारे सामने झुकाई है। तो उसने इबलीस ने सजदा नहीं किया, लम यकुम मिनस साजिदीन, वो सजदा करने वालों में से नहीं हुआ। अल्लाह ताला ने पूछा, मा मनअका अल्ला तस्जुदा इद अमरतुक, तुम्हें कौन सी चीज ने रोका जब मैंने हुक्म दिया कि सजदा करो तो सजदा क्यों नहीं किया। तो वो कहने लगा, अना खैरुम मिन, के मैं आदम से बेहतर हूं, खलकतनी मिन नारिम व खलकतहु मिन तीन, मुझे आग से बनाया है। वो जिन्नात था लेकिन फरिश्तों के दरमियान रहता था, तो जो भी वहां थे वो मुखातब, उन सब को हुक्म दिया गया था। तो उसने ये नहीं कहा मैं समझा कि फरिश्तों को कहा है, मुझे नहीं कहा है, गलती हो गई समझने में, ये नहीं कहा, बल्कि उसने ये तो कहा कि समझ गया था, मुझे भी कहा गया है, लेकिन मैं क्यों करूं। इसरार और जिद करना ये सबसे बड़ी इबलीसी सिफत है, शैतानी सिफत है। बहुत सारे लोग गलती कर लेते हैं और जब टोको तो हो साहब क्यों करेंगे हम ये काम, तो ये गलत हो जाता है। अगर वो काम करने वाला है और जो हुक्म दिया जा रहा अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है, या जिनकी इताअत जरूरी है उनकी तरफ से है, तो फिर जिद करना, इसरार करना ये इबलीसी सिफत है। हाँ, ये कहना कि साहब माफ कर दीजिए गलती हो गई है, ये इंसान की सिफत है। तो कहा कि मुझे आग से बनाया है और इसको मिट्टी से बनाया है, मैं इससे बेहतर हूं, अना खैरुम मिन, ये भी एक इबलीसी सिफत है, मैं इससे बेहतर हूं। आज सारे इंसान यही कहते हैं, मैं बेहतर हूं, क्यों झुकूं मैं उसके सामने, मैं उससे क्यों बोलूं, पहल क्यों करूं, मैं उसके घर क्यों जाऊं। तो ये तो शैतान ने कहा था, अना खैरुम मिन, कि मैं इससे बेहतर हूं। इंसान के लिए तवाज़ो ऊंचा बनाने वाली है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा तवाज़ा 'अब्दुन लिल्लाह इल्ला रफ़अहुल्लाह, बंदा अल्लाह के सामने झुकता है, अल्लाह के हुक्म के सामने अल्लाह के लिए झुकता है, तो अल्लाह तबारक व तआला ऊंचा मर्तबा दे देता है। इंसान को झुक जाना चाहिए दीन के खातिर, अल्लाह के हुक्म के खातिर, भाई में सुलह के खातिर, फितने से बचने के लिए झुक जाना चाहिए। अल्लाह ऊंचा मर्तबा करता है, ये शैतान है, मैं बेहतर हूं, मुझे आग से बनाया, इसको मिट्टी से बनाया, फलसफा चलाया उसने। बहुत सारे लोग दीन में फलसफा चलाते हैं कि ऐसा क्यों है। अब अल्लाह तबारक व ताला ने मिट्टी से बनाया है तो क्या छोटे ही छोटा ही होगा, तुम्हें क्या मालूम आग बड़ी है मिट्टी छोटी है। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उसको इज्जत बख्श दी, तो खालिक अल्लाह है इज्जत देने वाला, अब तुम इसमें फलसफा क्यों बघारने लगे। जब अल्लाह तबारक व ताला ने हुक्म दिया है, तुम्हारी छोटी सी अक्ल है, तुम क्या समझो। बहुत सारे लोग दीन में अपनी मंतिक चलाने लगते हैं कि साहब ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। भाई तुम तो बच्चे से भी गए गुजरे हो, जैसे बच्चा क्या समझता है ट्रेन चलती है तो कि जमीन चल रही है, पेड़ चल रहे हैं, तो कहता है देखो अब्बा पेड़ चल रहे हैं। बच्चा समझता है कि हाँ ये बेचारा नादान है बच्चा, वो नहीं समझ, जमीन नहीं चल रही ट्रेन चल रही। तो अल्लाह के सामने तो हमारी हैसियत कुछ भी नहीं है कि हम गलत समझ जाते हैं। अल्लाह तबारक व ताला जानता है ना, आलिमुल गैब व शहादा है। तो अल्लाह ताला ने कहा फहबित मिनहा, कि तुम उतर जाओ आसमान से, मेरी जन्नत से, मेरे दरबार से निकल जाओ, तुम्हारे लिए ये जेब नहीं देता कि तुम मेरे दरबार में तकब्बुर करो, अंत तकब्बर आपिया, अल्लाह के यहाँ तकब्बुर करने वालों का कोई हक नहीं। तकब्बुर करने वालों को अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ तकर्रुब की कोई मजाल नहीं है। आना है जो महफिल जाना में, एहसास खुदी को तोड़ के आ, ए होश व खिरत के दीवाने, यहाँ होश व खिरत का काम नहीं। असगर हरीम इश्क में हस्ती ही जुर्म है, असगर हरीम इश्क में हस्ती ही जुर्म है, रखना कभी ना पाऊं यहाँ सर लिए हुए। अल्लाह की बारगाह में अपनी हस्ती को कुछ समझना, यही सबसे बड़ा जुर्म है। मैं भी हूं कुछ,
कभी यहां अपना सर गुरूर वाला सर लेके ना आना, अल्लाह के दरबार में आओ तो ये गुरूर वाला सर, ये ताज, ये खुमार, ये सब उतार के आना। असगर हरीम इश्क में हस्ती ही जुर्म है, रखना कभी ना पाऊं यहां सर लिए हुए, यानी गुरूर वाला सर लेकर ना अल्लाह की बारगाह में। फखरुज इन्नका मिन सागिरीन, तुम निकल जाओ, तुम जलील हो गए। अला अनजिरनी इला यौमी युबअसून, अल्लाह ताला से उसने कहा कि अच्छा मुझे मोहलत दे दीजिए, और फंसता चला जा रहा है। कहा ठीक है, जलील कर दिया, अब एक सवाल पूरा कर दीजिए, मोहलत दे दीजिए, मुझे मारिए नहीं कयामत तक। का ठीक है, तुम्हें मोहलत दे दी गई। का और मोहलत दे दीजिए, कि कुछ इख्तियार दे दीजिए कि मैं इंसान को बहकाने पर कादिर हो जाऊं। कहने लगा फबिमा अगवैतनी, अल्लाह ताला आपने मुझे इसकी वजह से मुझे अपने दरबार से भटका दिया, तो लअक़उदन्ना लहुम, मैं अब आदम के बेटों के सीधे रास्ते पर आऊंगा, इंतकाम लूंगा इस आदम से, इनकी औलाद से इंतकाम लूंगा, इसके बेटों से इंतकाम, सीधे रास्ते पर बैठा रहूंगा, चलने वाले लोगों को हटाऊंगा मैं। लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम, मैं आगे से आऊंगा, मिन खल्फिहिम पीछे से आऊंगा, दाहें से आऊंगा, बाहें से आऊंगा, और शुक्रगुजार नहीं पाओगे। अब देखिए ये कैसी उसने हसद की आग लगाई है अपने दिल में, और कैसी उसके दिल में जो इंसान से इंतकाम की आग भड़क रही है, इसका अंदाजा आप इससे ले सकते हैं, और जो वो करता है इंसानों के साथ उससे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अक्सर लोग शुक्रगुजार नहीं। वला तजिदु अक्सर हम शाकिरी, अक्सर शुक्रगुजार नहीं। मुसलमान कितने हैं, काफिर कितने ज्यादा हैं, फिर मुसलमानों में भी इताअत करने वाले कितने हैं। तो अल्लाह ताला ने कह दिया उखरुज मिन्हा मज़ऊमन मदहूरा, निकल जाओ तुम जलील और रुसवा होकर। लमन तबिअक मिन्हुम, मुझे कोई परवाह नहीं है, जो तेरी पैरवी कर लेगा, लामलान जहन्नम मिनकुम अजमईन, तुझसे और उन सब लोगों से जहन्नम को भर दूंगा, जो मेरे साथ कुफ्र करेगा, मेरे साथ शिर्क करेगा, तो अगर तू उनसे शिर्क करवा लेगा तो तेरी जुर्रियत होगी, तेरे रास्ते पर होंगे वो, मैं जहन्नम भर दूंगा उनसे। व या आदम उस्कुन अंता, और ए आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, जो चाहे खाओ, इस दरख्त के करीब ना जाना। फतकूना मिनज़्ज़ालिमीन, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। एक दरख्त की तरफ इशारा कर दिया, उसके बारे में इख्तिलाफ है किस चीज का दरख्त था वो, उससे बहस नहीं है। बहरहाल अल्लाह ताला ने कह दिया इम्तिहानन के इसकी तरफ ना जाना, लेकिन शैतान ने देखो आदम अलैहि सलातो वस्सलाम को उनसे भी इंतकाम लेना चाहा। वसवसा लहुम शैतान, शैतान ने वसवसा दिलाया कि जो उनका सत्र छुपा हुआ है वो खुल जाए, और कहने लगे जन्नत का लिबास उतर जाए, कहने लगा लईन मलऊन के इस दरख्त से अल्लाह ने क्यों रोका है, ताकि फरिश्ते ना बन जाओ तुम, हमेशा जन्नत में ना रहने लगो, ये देखो उल्टी पट्टी पढ़ाता है, सूद क्यों खिलवाता है, खयानत क्यों करवाता है, मिलावट क्यों करवाता है, फायदा हो जाएगा इसमें, हमेशा हमेशा रहोगे, फरिश्ते बन जाओगे, फायदा दिखाता है, हालांकि सरासर नुकसान होता है, लेकिन फायदा दिखाता है कि हमेशा रहोगे। कसम खाई इन्नी लकुम अला मिन अन्नास हीन, मैं जो है तुम्हारा खैरख्वाह हूं, कसमें खा खा करके वो इंसानों के पास आता है और इंसानों को इताअत से बाज रखता है, बस इंसान धोखे में आ जाता है। फदल्लाहुमा बिगुरूर, और उनको धोखे में ले लिया और फुसला दिया। इंसान की फितरत में अल्लाह ताला ने कुछ निसियान रखा है कि कुछ वो भूल जाता है, तो वो उसकी बातों में आकर के भूल गए, जो बात थी वो भूल गए, तो ये इंसान की फितरत में रखा है। जैसे ही दरख्त खाया तो बस जन्नत का लिबास उतर गया और वो पत्ते लपेटने लगे। ये देखो शैतान लिबास उतारना चाहता है, इंसान का लिबास, आज भी बेहया कर रहा है वो, इंसानों को लिबास से आरी कर रहा है, औरतों को लिबास से आरी कर रहा है, ये उसकी साजिश है। वनादाहुमा, अल्लाह ताला ने पुकारा आदम तुमको मैंने मना नहीं किया था, तुम्हारे जहन में नहीं रहा, मैंने कहा था शैतान खुला हुआ दुश्मन है तुम्हारा, तो फौरन बोले आदम और हव्वा रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ए अल्लाह हमने जुल्म किया। इसमें है नमूना
गलती होना ये इख्तियारी नहीं था, ये तो भूल से हुई, लेकिन जैसे ही तनब्बुह हुआ फिर रोए और इतने आंसू बहाए और पढ़ा, ए अल्लाह जुल्म कर लिया, अपने ऊपर जुल्म किया, गुनाह किया, तेरा कुछ नहीं हुआ, हमारा जुल्म हुआ। वही लम तग़फिर लना, अगर तू हमें बख्शेगा नहीं, रहम नहीं फरमाएगा, तो नकूनन्ना मिनल खासिरीन, खसारे में रह जाएंगे। आता है बुजुर्गों ने कहा है कि आदम अलैहि सलाम का, हव्वा अलैहि सलाम का रोना एक तरफ और पूरी इंसानियत का रोना एक तरफ, यानी इतना रोए, इतने शर्मिंदा हुए। ये है मीरास, आदम अलैहि सलाम की सिफत ये है कि गलती हो जाए तो चैन ना मिले, फिर नदामत के आंसू बहाए इंसान, फिर अल्लाह तबारक व ताला फिर वो गलती माफ कर देता है, तकर्रुब कर देता है। गलती होना ये आदम के खिलाफ नहीं है, बल्कि गलती पर जिद करना ये है आदम के खिलाफ, ये इबलीस की सिफत है। तो अल्लाह ताला ने कहा ठीक है, हमने माफ कर दिया, अब तुम्हें जमीन में मौका दे रहे हैं, तुम्हें तुम्हारी औलाद को वहां एक मुद्दत तक रहना होगा, आप और उसी में रहोगे, वहीं मरोगे और फिर उसी से उठाए जाओगे। फिर अल्लाह ताला ने हमें समझाया है कि हे आदम के बेटों, देखो लिबास तारा है तुम्हारे लिए, जो तुम्हारे सत्र को छुपाए और जीनत बख्शे, और तकवे वाला लिबास ज्यादा बेहतर है। ए आदम के बेटों, शैतान ना बहकाए तुम्हें, जैसा कि तुम्हारे माँ बाप को जन्नत से निकाल दिया और उनका लिबास छीन लिया ताकि सत्र उनका दिखा दे, तुम्हारा लिबास ना छीन ले, सत्र खोल देते हैं हमारे आदमी भी औरतें भी, बरहना नीम बरहना, और ऐसा लिबास जिससे सत्र नजर आता है। लिबास का मकसद क्या है? सतर पोशी। अब लिबास में क्या सिफत होना चाहिए? एक तो वो शफाफ ना हो, मतलब इतना वो ना हो कि उससे नजर आने लगे, वो आर पार नजर आने लगे। ठीक है, वो कुर्ता पहन रखा है, ये सतर में नहीं है तो चल जाएगा, लेकिन किसी औरत ने, औरत तो पूरी सतर है, ये भी सतर है उसका, अब वो नजर आ रहा है, शफाफ है, तो वो गलत हो जाता है। इसी तरीके से टाइट हो जाता है जिससे पूरी बदन की साख नजर आती है, तो फिर वो लिबास का मकसद पूरा नहीं हुआ, और पूरा सातिर नहीं है, आधा ही है तो भी लिबास का मकसद। अब शर्ट ऊपर पहन रखी है और रुकू में जाते हैं बहुत सारे हमारे भाई, तो उनका सत्र नजर आता है, वो शर्ट ऊपर हो जाती है। तो इस तरीके से ये इस्लामी लिबास नहीं होता है। अल्लाह तबारक व ताला ने लिबास को सातिर बनाया है, तो लिबास जो है ढीला होना चाहिए, और ऐसा होना चाहिए कि सत्र वाला हिस्सा कम से कम नजर ना आए, और पूरा कामिल होना चाहिए। मर्द का तो जितना सत्र है, नाप से लेकर घुटने तक, ये तो जरूरी है, बाकी फिर अल्लाह मयसर करे तो वो बेहतर है, लेकिन ये कम से कम घुटने से नाप तक का हिस्सा नजर नहीं आ, और औरतों के लिए पूरा ही बदन सतर है, उनको और ज्यादा इसकी रियायत करना चाहिए। तो अल्लाह तबारक व ताला ने समझाया कि तुम शैतान के धोखे में ना, शैतान और उसका कबीला वो तुम्हें देख लेता है, तुम नहीं देख पाते, तो तुम्हें बहकाएगा वो हर तरीके से, तुम होशियार रहना। लेकिन इंसान होशियार रहता है तो फिर शैतान भी डरने लगता है। हजरत उमर के बारे में फरमाया कि जिस गली से तुम गुजरते हो शैतान बदल देता है वो गली। तो ये होशियारी की बात है, इंसान अगर होशियार हो जाए तो शैतान डरने लगता है, वरना तो फिर शैतान को लुकमा तर बना लेता है और वो अपने जाल में फंसा लेता है। अल्लाह तबारक व ताला हमें शैतान की चालों से, उसकी साजिशों से, उसके दांव से अल्लाह तबारक व ताला हमें महफूज रखे, और हमें अपनी इताअत करने की तौफीक अता फरमाए। आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी व अला आलिही व असहाबी अजमईन।